क्या क्या दिक्कत रहती थी आपको पहले? पहले 1 साल से खांसी आ रही थी सूखी। अब आराम है, 2 बार दवाई लेकर गई हूँ। हाँ जी कविता जी, क्या क्या समस्याएं रहती थी आपको? 1 साल से सूखी खांसी आ रही थी और सूखी खांसी 1-2 घंटा लगती आती थी। सांस लेने में दिक्कत होती थी, आवाज़ आती थी छाती के अंदर से और दर्द होता था छाती में। ठीक है, तो अभी जैसे आपने हमारा ट्रीटमेंट लिया है, उसके बाद आप कैसे हैं? बहुत आराम है, लगा ले 70% आराम है। पहले ऐसे कौन से काम थे जो खांसी की वजह से आप नहीं कर पाते थे और अभी आराम से करते हो? खांसी के ठंडा पानी तो बिल्कुल, गर्मी के अंदर भी गर्म पानी कर कर पीती थी। और अभी? अब तो कैसा ही पी लो, चाहे कोई दिक्कत कोई नहीं, दिक्कत नहीं। कोई दिक्कत नहीं है। और जो ये फल फ्रूट, ये सेब वगैरह, ये भी बंद कर दिए थे और दूध लेना भी बंद कर दिया था। सिर्फ ही और चिकनाई भी बंद कर दी थी। अब सब कुछ खाती हूँ। पहले किसी डॉक्टर को भी दिखाया इससे पहले? दिखाया था पिलानी, उसने 15 दिन की दवाई दी थी लेकिन उससे कुछ आराम नहीं हुआ।